काकटपुर आम रिपोर्टर लोकनाथ स्वाई आम सहित जोड़ी होती केन्द्रापड़ा केमती स्थिति रही अधिक सूचना आम केन्द्रापड़ा रिपोर्टर प्रभात परिड़ा आम सहित जोड़ी होती प्रथम लोकनाथ आपण पाखक जावाक चाहिए किभली स्थिति देखुं कारण ओडिशा उपकूल यास अपसरी जाऊँगी लैंडफॉल प्रक्रिया शेष होती धीरे धीरे दुर्बल होची बात्या यास किंतु उपकूलवर्ती जिला गुड़िक प्रभाव रोची तेणु किभली भाव में स्थिति बर्तमान आप देखुं बर्तमान निश्चित भाव में देखिए आम रही अस्तरंगर समुद्र उपकूल बर्तमान रही जहाँ आम अनुभव करूँ प्राय 60 ରୁ 70 किलोमीटर बेगर पवन बहवा समुद्र संपूर्ण भाव में अशांत रही समुद्र उच्च उच्च जुआर कूल आड़ को माड़ी आसूसी बर्तमान आम पाखे जहाँ खबर अच्छी गत काली राति ठारू अस्तरंग प्रशासन प्राय 2873 लोक स्थानांतरित कर विभिन्न बात्या आश्रयस्थल विभिन्न स्कूल रंधा खाद्य जोगे दि जाऊँगी गतकाली रात्रि आज सकाल 10टा पर्यंत प्राय 180 मिलीमीटर वर्षा होता रेकर्ड कर बर्तमान आम जो अस्तरंगर समुद्र कूल अच्छु एठार से परिस्थिति देखा यासर प्रभाव एठार देखा जो पवन वेग अधिका रही जहाँफल समुद्र भयंकर रूप धारण कर समुद्र कूलिया लोक मन एपर्यंत भय जाना यासर जो गोटे रही पापाग विभाग जो गोटे पूर्वानुमान कर बात्यार पवन जो रिटर्न करे अस्तरंग काकटपुर और पुरी जिला तार प्रभाव पड़े गोटे परिस्थिति देखा कि किसी परिस्थिति ना बात्यार जो प्रभाव अस्तरंग ब्लॉक विभिन्न उपकूल अंचल देखा विशेषकर मत्स्यजीवी संप्रदाय लोक मैंने विशेष भाव में क्षतिग्रस्त होती दीर्घ 5 दिन धरी से जीवन जीविका एक रकम ठप हो जाए